अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद रिजवान और आप देख रहे हैं बर्ड्स प्लेनेट पाकपतन। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बर्ड्स के जो केजेस हैं, कॉलोनीज़ हैं, उनकी सफाई क्यों ज़रूरी है सफाई करना और सफाई कैसे करते हैं। ये दो टॉपिक आज की वीडियो में कवर करेंगे। और इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाकपतन में कल काफ़ी बारिश आई थी। कल 11 मार्च 2020 काफ़ी बारिश आई थी कल 4 बजे से लेके तकरीबन 5-6 बजे तक। तो उस बारिश की वजह से हालांकि हमने ये कपड़ा इधर आगे डाल दिया था, लेकिन फिर भी पानी अंदर चला गया है। तो ये देखें कि फिंचज़ का जो है केज, इसमें भी मतलब थोड़ा बहुत है और यहाँ पे भी है। यहाँ पे तो अच्छा खासा मतलब गंदगी सी है। और इसकी रीज़न क्या है? इसकी रीज़न ये है कि आपको पता है कि मैं अपने बर्ड्स को जो बरसीम है, लूसन है और पालक वगैरह है वो मैंने इनको डाला था, तो वो वहाँ पे ये भी इकट्ठे थे। ऊपर से इनकी जो ड्रॉपिंग है वो, और फिर वो पानी गिरने की वजह से काफ़ी मतलब गंदा सा माहौल हो गया है। तो आज मैंने इसकी सफाई करनी है। और सफाई करना, पहले आपको ये बता देते हैं कि सफाई करना क्यों ज़रूरी है। देखें, जिस तरह के अब माहौल हो गया है, जब बर्ड्स की बहुत ज़्यादा ड्रॉपिंग इकट्ठी हो गई हो, और जिस तरह मैंने लूसन और पालक वगैरह इनको दिया था तो वो इधर पड़े हुए थे, ऊपर से बारिश आ गई, फिर इनकी ड्रॉपिंग, ये सब कुछ मिक्स होकर स्मेल पैदा करता है। तो अब ये सफाई इसलिए ज़रूरी है कि ये जो स्मेल है, स्मेल से भी बर्ड्स को नुकसान होता है, नंबर 1। नंबर 2 कि ये इधर से ये जो चीज़ें पड़ी हुई हैं ये गल सड़ जाएंगी। और परिंदों की आदत होती है इसके अंदर, मतलब हर चीज़ में चूंच मारने की। तो जब बर्ड्स के अंदर ये गंदी चीज़ें जाएंगी तो उससे भी इनका डाइजेस्टिव सिस्टम मुतासिर होगा और इनका जो हाजमे का निज़ाम है वो ख़राब होगा। इनके जो मैदा है, मैदे में ये गंदगी जाएगी तो ये इनके लिए सख्त नुकसानदेह होगा। इस वजह से इनकी सफाई करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ पे कीड़े पैदा हो सकते हैं जो बाद में बदबू का और बीमारियों का बायस बन सकते हैं। इसलिए इन सब चीज़ों से बचने के लिए बर्ड्स के केज की सफाई बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ बर्ड्स के केज की सफाई इसलिए भी ज़रूरी है ताकि बर्ड्स जो है साफ़ सुथरे माहौल में हेल्दी और एक्टिव रहते हैं, खुश रहते हैं। और गंदगी से भरपूर माहौल में वो खुश नहीं रहते। तो जहाँ पे बर्ड्स खुश नहीं होंगे वहाँ पे बर्ड्स की अच्छी ब्रीडिंग भी नहीं आएगी। तो इस वजह से भी इनके जो केजेस हैं, कॉलोनीज़ हैं, उनकी सफाई बहुत ज़रूरी है। अब आप यहाँ पे देखें तो फिंचज़ का जो है यहाँ पे भी अच्छा खासा मतलब ऊट पटांग माहौल हुआ है। यहाँ पे भी मतलब तीनों चारों खानों में इसी तरह है। दूसरी बात आपको ये बता दें कि देखें, इसमें खुराक काफ़ी कम हो गई है। फिंचज़ वाले में इसमें भी खुराक काफ़ी कम है और यहाँ पे खुराक जो है ये बिखरी पड़ी है। लवबर्ड की ये आदत है कि वो चूंच मार के खुराक को खाते हैं, जिसकी वजह से खुराक बर्तन के बाहर गिर जाती है। तो अपने बर्तन से बाहर खुराक जो गिरती है उसका क्या सोल्यूशन है, इससे रिलेटेड भी ऑलरेडी हमारे चैनल पे वीडियो मौजूद है, आप चैनल पे विजिट करके वो देख सकते हैं। और यहाँ पे भी खुराक काफ़ी कम हो गई है और यहाँ पे भी बर्तन में खुराक काफ़ी कम है। तो इसके लिए आप यहाँ देखें कि ये चावल हैं और ये कंगनी नहीं, सूरजमुखी के बीज, भंग के बीज और खुरतुम, ये तीनों यहाँ पे इस शॉपर के अंदर मैंने इकट्ठे किए हुए हैं। और इसके अंदर मैंने कंगनी और चीना डाला हुआ है जो मैं स्पेशली अपने फिंचज़ को डालता हूँ। इसके साथ साथ दीगर बर्ड्स को भी डालता हूँ। और यहाँ पे नीचे बाजरा है, बाजरा मेरे पास और भी रखा हुआ है। तो अभी मैंने आपको चावल दिखाए, तो चावल यहाँ पे आप देखें सिलेंडर के ऊपर मैंने देगची रखी हुई है और इसके अंदर क्या है ये आपको दिखाते हैं। ये देखें जी, यहाँ पे ये चावल जो हैं ये इनके लिए मैंने उबलने के लिए रखे हुए थे। तो अब ये मतलब काफ़ी उबल चुके हैं। तो मैं अब इसको गैस को कर देता हूँ बंद, और गैस को बंद कर दिया। इसको थोड़ी देर ढाँप के रखेंगे। तो अगर कोई कसर रहती भी है तो वो इसकी भाप से खुद ही पूरी हो जाएगी। और इतनी देर में चावल अच्छे से उबलेंगे और थोड़े से ठंडे होंगे। इतनी देर में मैं अपने बर्ड्स के केजेस की सफाई कर लेता हूँ। तो अब बर्ड्स के केजेस की सफाई करते कैसे हैं, देखें। नंबर 1 यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ये ब्रश, और इसके अलावा ये वाला ब्रश है इन दोनों के साथ, और यहाँ पे ये जो कूड़ा उठाने वाला है इसके साथ।
अब मैं ये कर सकता हूँ कि इनमें से कोई एक ब्रश इस्तेमाल कर सकता हूँ और वो कूड़ेदान के साथ उठा के इस वाले बाटे में मैं डाल के इसको मैं बाहर फेंक सकता हूँ। तो ये चीज़ें मैंने एहतियातन सभी पहले ऑलरेडी अपने पास रख ली हैं। ये वाला ब्रश, वो वाला ब्रश, कूड़ेदान इसमें डाल के और ये बाहर फेंकना। और ये वाला जो बर्तन आपने देखा ये सफाई के लिए है। तो जहाँ पे ये ब्रश नहीं पहुँच सकेगा या ब्रश से जहाँ बहुत अच्छी सफाई नहीं होगी, तो मैं अंदर से खुराक उठाने के लिए अपने हाथ भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। और हाथों पे आप देख सकते हैं कि मैंने ग्लव्स चढ़ा लिए हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि जो मतलब इनके अंदर की ड्रॉपिंग जो है वो कोई भी गंदी चीज़ है वो डायरेक्टली मेरे हाथों को मुतासिर नहीं कर सकेगी। तो इस वजह से मैंने ये ग्लव्स वगैरह अपने हाथों पे चढ़ा लिए हैं। तो अभी हम इनकी सफाई करते हैं। अभी आपने पहले का माहौल भी देख लिया और बाद में भी आप देखेंगे कि सफाई के बाद क्या असर पड़ा है। तो मैं अभी सफाई करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखें खुराक के बर्तन मैंने बाहर निकाल दिए हैं। और ये भी देख लें आप कि इसमें बहुत थोड़ी सी खुराक रह गई है, बाजरा ही नज़र आ रहा है। इसमें भी, इसमें भी और इसमें भी। और यहाँ आप देखें कि मैंने इन चारों बर्तनों में कैल्शियम ब्लॉक भी रख रखे हैं। ये खुराक है। अभी मैंने इस खुराक को जो पहले इन बर्तनों में मौजूद है इनको साफ़ करके फिर मैं इनको प्रोवाइड करूँगा। और आप ये देखें कि ये जो बाटा है ये भर गया है, मतलब आधा तकरीबन हो गया है। और मैंने सारे खानों की जो है वो सफाई कर दी है। यहाँ पे आप देखें सिर्फ बाजरा ही पड़ा आपको नज़र आ रहा है। और यहाँ पे जो इतनी सारी गंदगी नज़र आ रही थी अब वो नहीं है। सफाई यहाँ की कर दी गई है। ये थोड़ा सा गीला है, इस गीले को भी मैंने इस कपड़े के साथ साफ़ कर दिया है, क्योंकि ये जो चादर है ये लोहे की जो पिप्पे होते हैं घी वाले उनके ये है। तो ये चादरें भी मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर दी हैं। नीचे वाले खानों में भी मैंने इसी तरह से काफ़ी सफाई कर दी है। और हल्का फुल्का मतलब गीला रह गया। अगर आज जो है ये देखें आप, धूप निकल आई है। तो जब ये धूप पिंजरे पे आएगी तो ये जो यहाँ पे कुछ गीला है तो ये भी खुश्क हो जाएगा। और ये देखें कि हाथ जो है वो मतलब ये भी बिल्कुल थोड़ा बहुत ही मतलब गीला हुआ है और बहुत अच्छे से सफाई भी हो गई है और हाथ भी गंदे नहीं हुए। तो ये फ़ायदा है ग्लव्स इस्तेमाल करने का कि इससे बंदा जो है वो बहुत अच्छे से सफाई भी कर लेता है और हाथ वगैरह गंदे भी नहीं होते, जरासीम से भी पाक रहते हैं। तो ये देखें अभी मैंने इन सारे बर्तनों की खुराक इस एक बर्तन में कन्वर्ट करके ये 3 खाली कर दिए हैं, कैल्शियम ब्लॉक नीचे रख दिए। अब इसको मैं अच्छी तरह से झाड़ के इसके अंदर डाल दूंगा, जो मतलब गंदगी वगैरह निकलेगी और इसका जो फूक सा होगा वो इधर इसमें आ जाएगा। और बाकी इनमें मैं सब में अच्छी वाली जो है दोबारा से खुराक डाल दूंगा। यहाँ से आप देखें कि मैंने पानी वाले बर्तन जो हैं वो फिर से रख दिए हैं। अभी मैं इनके अंदर पानी डालूँगा और ये बेचैन सी फिर रही हैं और जो पहले से मतलब थोड़ी बहुत खुराक पड़ी हुई है ये उनको खा रही हैं फिंचीज़। तो अभी मैं इन बर्तनों में दोबारा से खुराक डाल के और फिर आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली फ्रेंड्स, मैंने ये जो चावल थे इनको इस देगची में थे, मैंने इनको अच्छी तरह से धो के और 1-2 दफ़ा इनसे पानी निकाल के और इन बर्तनों में डाल दिया है। अच्छा, यहाँ पे आप अगर इन बर्तनों में देखें तो आपको एक चीज़ वाज़े नज़र आएगी कि इसमें काफ़ी थोड़े से चावल हैं। इसकी रीज़न ये है कि मैंने ये बिलू मास के एक पेयर को डालना है, जो एक पेयर है 3 बच्चे हैं उनके लिए, मतलब जो थोड़ी तादाद में है तो इनके लिए थोड़ा ही काफ़ी है। यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन के 2 जोड़े हैं और 3 उनके बच्चे हैं, उनके लिए भी मैंने थोड़ी मिकदार में डाला और फिंचीज़ के लिए भी मैंने कुछ इससे कुछ ज़्यादा मिकदार में डाल दिया। और सबसे ज़्यादा मैंने डाली इस वाले बर्तन में चावल, ताकि ये जो ज़्यादा बर्ड हैं वो ज़्यादा मिकदार में उनको दे। ये जी मैंने बजरी को चावल डाले और वो फ़ौरन ही ऑस्ट्रेलियन जो हैं हमारे नीचे खाने के लिए उसको आ गए हैं और इन्होंने चावल को खाना शुरू कर दिया है, जबकि मैं इनके बहुत करीब ही खड़ा हूँ। नीचे जो 2 पेयर थे उनमें से एक मादी अभी अंडों पे बैठी हुई है, बच्चों पे बैठी हुई है, और बाकी ये जो थे ये नीचे खाने के लिए आ गए थे। इसी तरह अगर हम फिंचीज़ को देखें तो फिंचीज़ भी खाने के लिए आ गई हैं और लव बर्ड भी अपने जो है मटकी से बाहर निकल आया है और ये सब इनको खाना शुरू हो चुके हैं। ये देखें ऑस्ट्रेलियन जो है ऊपर नीचे जो पेयर हैं वो भी खा रहे हैं, फिंचीज़ भी खा रही हैं और लव बर्ड जो है वो भी खाने के लिए नीचे आ चुका है। तो अभी तक ये खुराक वाले बर्तन यही हैं। अभी मैं इसकी सफाई करके इनको खुराक डाल के
आपको दिखाता हूँ खुराक डाल के। अच्छा, अब मैंने ऐसे क्यों किया, देखें मैंने ये खुराक वाले बर्तन निकाल लिए हैं और जो चावल हैं वो इनको डाल दिए हैं ताकि ये चावल को बहुत अच्छे से और जल्दी खा लें। और चावल जो है वो मतलब अगर ये हो कि शाम तक पड़े रहें तो वो फिर ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, और अगर यही चावल इनके आगे कल तक पड़े रहें, कल इन चावलों को खाएंगे तो वो इनके लिए नुकसानदेह होगा, इनकी सेहत के लिए, इनके हाजमे के निज़ाम के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए नुकसानदेह होगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये चावलों को 2-4 घंटों के अंदर अंदर ही खा के ख़त्म कर दें, और इनका जब पेट भर जाएगा तो फिर ये चावल को नहीं खाएंगे। और जो बाजरा है, बाजरा तो आपको पता है जितने दिन मर्ज़ी पड़ा रहे बाजरा ख़राब होने का डर नहीं है, क्योंकि ये जो है मतलब इनके अंदर से पानी खुश्क होता है और चावलों के अंदर पानी बाकी होता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये चावलों को जल्दी खा लें, इसलिए मैंने बाजरा निकाल लिया। अभी मैं तकरीबन आधे घंटे के वक्फे के बाद बाजरा इनके आगे रखूँगा, और तब तक मैं इस बाजरे को सफाई करके इसके अंदर डाल के बाकी हम बाजरे में बर्तन में डाल के और फिर मैं बाद में ये रखूँगा तकरीबन आधे घंटे के वक्फे के बाद। तो ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, और जिन दोस्तों ने पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर रखा उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन अपीयर होगा उसे भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके और आप कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना कर पाएँ। बाकी दुआ में याद रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।